الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں چکن ہول چکن روسٹ بنا رہی ہوں سکن کے ساتھ. یہ سکن کے ساتھ ہے. یہ 1.5 کلو کا چکن ہے, صاف کیا ہوا سکن کے ساتھ ہے. اس کو میں نے اچھی طرح سے دھو کے اور چھلنی میں رکھا, اور پھر میں نے اس کو صاف کپڑے سے سکھا دیں یا ٹیشو پیپر سے. یہ 1 ٹیبل اسپون ادرک لہسن کا پیسٹ ہے بھر کے, نمک حسب ذائقہ ہے, تھوڑی سی ہلدی ہے, تھوڑی سی کٹی ہوئی کالی مرچ ہے, 1/4 ٹی اسپون ہے, اور یہ تھوڑی سی سونف ہے. یہ 2 ٹیبل اسپون سرکہ ہے, آپ لیمن جوس بھی ڈال سکتے ہیں. یہ سارے مسالے میں اس باؤل میں ڈال دیتی ہوں. سرکہ ڈال کے میں اس کو مکس کر دیتی ہوں. ابھی سارا ہم چکن پہ لگا کے اور میں چکن کو سٹیم دوں گی. یہ چکن دیکھیں سکن کے ساتھ ہے, اور اس کو میں نے بیچ میں سے, آپ جب جس چکن والے سے چکن لاتے ہیں تو اس سے کہہ دیں کہ آپ سینے کی طرف سے اس کو کھول دیں, اوپن کر دیں, اور اس کو پھر اچھی طرح سے دھو کے اور اس پہ رکھ دیں. اب یہ میں آگے پیچھے یہ مسالہ لگا دوں گی. میں نے ہاتھ دھو لیے ہیں. اس کو پہلے میں سٹیم دوں گی اور بعد میں اس پہ باقی کے مسالے لگا کے اس کو میں روسٹ کروں گی. اوون میں رکھوں گی یا توے پہ, جیسے آپ کو آسانی ہو. دیکھیں اچھی طرح سے اس کو میرینیٹ کر دیں. اس کو میں 1 گھنٹہ رکھوں گی اور پھر اس کو میں سٹیمر میں سٹیم کر دوں گی. پہلے سب سے پہلے اچھی طرح سے مسالہ لگانا ہے. چکن کو میں نے اچھی طرح سے اس مسالے سے میرینیٹ کر کے اس کو میں نے سٹیمر میں رکھ دیا ہے. جو بچا ہوا مسالہ ہے سارا سے ڈالنا ہے. اور اس کے نیچے میں نے الومینیم فوائل رکھی ہے. آپ اس کو ہم اس کو ایسے کور کر کے تاکہ اس کی جوسیز ضائع نہ ہو. اس کو 20 منٹ تک میں سٹیم دوں گی اور اس کو اچھی طرح سے کور کر دیں. جوسیز سارے اس کے اس میں آ جائیں گے. جب ہم دوبارہ میرینیٹ کریں گے تو وہی جوسیز پھر اگر آ گئے تو استعمال کریں گے. دیکھیں یہ سٹیمر ہے, اس پہ میں نے اس کو ابھی میں نے اس کو 20 منٹ تک میڈیم آنچ پہ سٹیم دینی ہے. پھر اس کے بعد سے میں اس کو نکال کے اور تھوڑا سا ٹھنڈا کر کے اس کو اس میں پھر دوبارہ مسالہ لگاؤں گی. یہ چکن پہ جو میں نے مسالہ لگا کے رکھا ہوا تھا اس کو میں نے 20 منٹ تک سٹیم دیا, اور ابھی اس کو میں نے نکال لیا ہے فوائل سے, اور اس کی یہ تھوڑا سا اس کا اسٹاک نکلا ہے وہ بھی میں نے رکھ لیا ہے, اور اس کو میں نے یہاں کٹ دے دیے ہیں. یہاں پہ دیکھیں یہ ادھر سے میں نے اس کو یہ کٹ دیے ہیں. ہلکے ہلکے سے کٹ دیجیے گا, زیادہ نہیں, ورنہ تو چکن گلی ہوئی ہے وہ ٹوٹ جائے گی. اب اس کے ساتھ یہ میرا یہ ہے کٹا ہوا دھنیا ہے, نمک تھوڑا سا ہے, پہلے بھی نمک ڈالا تھا. یہ گرم مسالہ ہے 1/2 ٹی اسپون, 1/2 ٹی اسپون کٹی لال مرچ ہے, یہ 1/2 ٹی اسپون ہی وہ ہے, پہلے میں نے سرکہ ڈالا تھا, ابھی میں نے اس میں وہ امچور پاؤڈر ہے, ڈرائی مینگو پاؤڈر ہے یہ, اور یہ کٹا ہوا زیرہ ہے 1 ٹی اسپون بھر کے ہے, اور یہ بھی 1 ٹی اسپون بھر کے ہے. اب اس ان سب کو میں مکس کر رہی ہوں. اب مکس کر کے اس میں میں تھوڑی سی یہ یخنی ڈال دوں گی.
अब इसको मैं मिक्स कर रही हूँ। चिकन के मैं पहले ये एक साइड पे लगा देती हूँ और फिर मैं साइड पलट के और उसको मैं जहाँ से मैंने कट लगाए हैं वहाँ पे ज़्यादा लगाना है, वहाँ अंदर अंदर तक आप लगाएं जहाँ पे कट लगाए हैं हम लोगों ने। यहाँ भी मैंने कट लगाया है, कट एहतियात से लगाएं ताकि चिकन टूट ना जाए, गली भी ये। अब इसको मैं दूसरी साइड पलट रही हूँ, पलट के इस तरह से ये जो ब्रेस्ट का पोर्शन है साइड है इस पर भी मैं कट लगा लूंगी। एहतियात से लगाएं, छुरी थोड़ी सी तेज होनी चाहिए। लेग्स पे मैंने सारे मसाले लगा दिए हैं लेग्स पे, अब इसको मैं 2 घंटे रखूंगी ताकि जो पहले क्योंकि इसके ऊपर स्किन है तो इस पे मसाले अंदर ऐसे मुश्किल से जाएंगे तो इसलिए इसको ज़रा रखना है। फिर उसके बाद से जब मैं फ्राई करूंगी तो उसी को थोड़ी देर पहले, ये मेरे पास 2 टेबलस्पून बेसन है इसमें हल्का सा मैं नमक डालूंगी और थोड़ी सी पिसी हुई लाल मिर्च डाल के, आप अपने हस्ते पसंद चाट मसाला भी डाल सकते हैं, मैं नहीं डालूंगी, आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं अगर आपको पसंद है। तो मैं फिर जब ये इसको रखूंगी दो ढाई घंटे तक तकरीबन रखूंगी, फिर जब मैं फ्राई करूंगी या इसको मैं शेलो फ्राई करूंगी या मैं इसको ओवन में रखूंगी, फिर उसके बाद उससे पहले फिर मैं ये बेसन को थोड़े से पानी में घोल के उसके पूरे चिकन पे लगा के फिर मैं वो प्रोसीजर करूंगी। अब फिलहाल इसको मैं 2 घंटे के लिए रख रही हूँ। 2 घंटे हो गए हैं मैंने इसको मेरीनेट करके रखा हुआ था। अब ये बेसन जो मैंने रखा था ना, बेसन में मैं इसका ही ये पानी डाल के इसका जो वो स्टॉक है ना इससे निकला हुआ है तो वो मैं डाल के इसमें मैं ये थोड़ा सा थिक सा पेस्ट बना लूंगी। इसमें मैं थोड़ी सी लाल मिर्च डाल रही हूँ, डाल दो इसमें 1/2 टीस्पून डाल दो बस बस, पहले भी हमने डालो डाल डाल बस। और नमक भी हटा दो। अब इसके ऊपर मैं सारा लगा रही हूँ, इससे ये होगा कि मुर्गी जो है ना टूटेगी नहीं। मैंने 2 टेबलस्पून इसको पेस्ट बनाया है, जितनी ज़रूरत है उतना ही लगाएं, ज़्यादा वो नहीं करें। अगर ये पूरा हो गया तो पूरा हो गया, अगर बच गया तो फिर नहीं। देखिए पूरा हो रहा है, हर जगह पे इसको लगा दें। आप चाहें तो इसमें अंडा भी डाल सकते हैं, मैं अंडा नहीं डाल रही हूँ, मुझे अंडा ज़्यादा अच्छा नहीं लगता, मुझे पसंद नहीं है, मुझे वैसे मेरे वैसे भी ये सही बनता है। अभी मैंने ये थोड़ा सा तेल गरम करने रखा हुआ है, इसमें मैं इसको रख रही हूँ। जो बचा हुआ मसाला है इसको मीडियम आंच पे फ्राई करना है, और अगर ज्यादा क्रिस्प करना है तो ये जब फ्राई हो जाए तो थोड़ी देर के लिए ओवन में रख देंगे। अब इसको मैंने दोनों तरफ से फ्राई कर लिया है, इसको मैं धुआं देके और फिर मैं इसको थोड़ी देर के लिए ओवन में रखूंगी।
कोयला बहुत लाल सुर्ख होना चाहिए, अदरवाइज नुकसानदेह होता है। ये मेरा भी लाल सुर्ख है लेकिन वो लाइट में ना थोड़ा सा काला काला नजर आ रहा है। ये छोटे छोटे टुकड़े हैं। अभी इसी चिकन से मैंने ये तेल निकाल के और इसमें ये रख दिया। अभी मैंने इसको, अभी मैं इसको खोल रही हूँ, एक मिनट से ज़्यादा धुआं नहीं देना चाहिए। अभी उसी चिकन से मैंने थोड़ा थोड़ा तेल निकाल के ये ओवन ट्रे है, ओवन को मैंने प्रीहीट करने के लिए रखा हुआ है। अभी मैंने ओवन गरम करने के लिए रखा हुआ है, उसको मैंने प्रीहीट कर लिया है। अब 180 पे मैंने दोनों साइड से ऊपर से नीचे तक दोनों साइड से ओवन लगाया है, को ऑन किया है। अब इसको मैं 10 से 15 मिनट तक उसमें रोस्ट करूंगी ताकि अच्छा सा क्रिस्प हो जाए। ये बेसन लगाने से बहुत ज़्यादा क्रिस्प होता है। अगर आप चाहें तो आप अंडा भी साथ में लगा सकते हैं। लेके आऊँ ओवन को मैंने प्री हीट कर लिया है, ठीक है। इसके बाद से फिर मैं डिश आउट करके आपको दिखाऊंगी। तैयार हो गया है। इसके साथ मैंने बॉयल आलू और सलाद बनाई है। आलू को मैंने थोड़ा सा मक्खन और काली मिर्च के साथ थोड़ा सा फ्राई किया है। साथ में दही है और जीरा और काली मिर्च की मिर्च का मैंने रायता बनाया है और ये रोस्ट मैंने बनाया है। आप ज़रूर बनाएं, आप बहुत मज़े का होता है। और मेरे चैनल जायका केपीके को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करना ना भूलें। ज़रूर कमेंट्स करें, लाइक करें, अपने फ्रेंड एंड फैमिलीज के साथ शेयर करें। ज़रूर बनाएं, बहुत टेस्टी होता है। ठीक है जी, अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।